अस्सलाम-ओ-अलैकुम दोस्तों, कैसे हो? ठीक हो? आज मेरे पास एक इन्फिनिक्स का मोबाइल आया है। इसका मॉडल है इन्फिनिक्स नोट 40। इसको जब ऑन कर दो तो ये डिस्प्ले बिल्कुल शो नहीं करता। बाकी मोबाइल जो है ना बिल्कुल ऑन है, एम्पेयर भी इसका बिल्कुल ठीक है। दोस्तों मैंने इसको जो है ना बाईपास कर दिया। मैंने इसको 1.8 लाइन जो है ना उसके साथ जंपर कर दिया है। आप देख सकते हैं इसका डिस्प्ले बिल्कुल आ रहा है। मैं इसको ऑन करके भी आपको दिखा देता हूँ। इसका जो है ना वो एक लाइन मिसिंग था तो मैंने जंपर से बाईपास कर दिया। अब ये मोबाइल बिल्कुल प्रॉपर जो है ना ऑन हो गया, डिस्प्ले भी आ रहा है। देख सकते हैं बूट डिस्प्ले ले लिया।